देखिए ये है देसी अंडा, दिख रहा है क्या? हाँ, तो ये देसी अंडे को, एक अंडे को फोड़ के हमने इधर डाला है, इसको घोल रहे हैं। अब ये अंडा ये बच्ची खाने वाली है जो कि भागने की कोशिश कर रही है। पी रही है, देखो अंडा, अंडे का फंडा, मजा आ रहा है, यम्मी है ना? ओह माय गॉड, चिप्स, साथ साथ केले का चिप्स, ये देखो उसके साथ एक चकना भी ले लिया है उसने। चलो कुछ तो फिर भी पी तो रही है ना, कम से कम। क्या बात पूरा है, गर्माहट निकलेगा, कल भी एक खा लेना। क्या बात है, तू कुछ बड़ा कर दिखा ली नहीं ना? हाँ वो भी रख दे कल के लिए। ओह माय गॉड।